अगर आप भी जानना चाहते हैं कोरोना वाली खांसी का सर्दिया इलाज, तो आप जुड़े हैं मेरे साथ आयुर्वेदिक गुरु से, और मैं आपको बताऊंगा पुरानी से पुरानी खांसी को जड़ से खत्म कैसे करें। सामग्री आपके सामने है। ये 2 लोगों के लिए सामग्री है कुछ इस प्रकार: 1 गिलास पानी, 4-5 शहद की चम्मच, आधा इंच अदरक, 5 तुलसी पत्तर, 3 लौंग, 5 काली मिर्च, 1 इंच दालचीनी, सेंधा नमक आवश्यकता अनुसार, और 1 नींबू। इम्यूनिटी सिस्टम के लिए यह सामग्री बहुत ही ज़रूरी है, ये बहुत ही फायदेमंद है। आपको ये डिस्क्रिप्शन में भी विधि और उपाय के अनुसार मिल जाएगी। आप एक भगोने में 1 गिलास पानी लीजिए और इसमें इस इमामदस्ते में कूटकर मिला लीजिए और उबलने दीजिए। 2 लोगों के लिए चाय पत्ती कितनी आपको डालनी है वो भी आप डाल लें। इसके पश्चात आप इसमें 4-5 चम्मच शहद की ऐड कीजिए। देखिए, शहद आपको अगर काली मिर्च पीस के 3-4 काली मिर्च पीस के 1 चम्मच शहद के साथ आप शाम को सोते वक्त लेते हैं तो आपकी कितनी पुरानी खांसी हो वो इससे भी दूर होती है। आजकल ये मसाले बाज़ार में भी उपलब्ध हैं बने बनाए। आप इसमें ऐड करना चाहें तो कर सकते हैं 1-2 चुटकी। आप इसमें नींबू ऐड कीजिए और नींबू को काले या सेंधा नमक के साथ लेने से भी आपको बहुत ही राहत मिलेगी। अगर आपको पुरानी खांसी है, चेस्ट में इन्फेक्शन वगैरह है, तो आप इसकी स्टीम लीजिए। शर्त के साथ बोलता हूँ, आपको बहुत ही आराम मिलेगा। भगोने के नीचे उतार लीजिए और इसमें बचा हुआ आधा नींबू ऐड कीजिए और गिलास या कप में आप इस मिश्रण को छान लीजिए। देखिए, आपको ये खांसी से राहत के साथ साथ आपका इम्यूनिटी सिस्टम भी बहुत बेहतर करेगा, और इसको आप सिप करते हुए ग्रहण कीजिए। चैनल से जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, और इसी तरह से कोरोना अपडेट और अच्छे वीडियो देखने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ और सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकॉन दबाना ना भूलें सब्सक्राइब करने के लिए।